अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू दामी की टिप्स एंड रेसिपीज़। आज दामी कोई टिप दे रही हैं। वालेकुम सलाम। और बेटा टिप ऐसी दे रही हूँ जिससे मुझे फ़ायदा हुआ है। आप लोगों ने ज़रूर मेरी रेसिपी देखी होंगी जिसमें मेरा गला इतना ख़राब था और इस कदर नज़ला और खांसी था, लेकिन बस अल्लाह का शुक्र है मुझे किसी ने ये टिप बताई और मुझे इतना फ़ायदा हुआ। अल्लाह ताला उसका भी भला करे। तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को भी ज़रूर ये टिप बताऊँ, क्योंकि आजकल नज़ला खांसी इस कदर सीने पे जकड़न है और ये इतनी आसान रेसिपी है कि आपके तसव्वुर में भी नहीं होगी। तो आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये मेरा आजमूदा है। ठीक है, तो उसके लिए हमने ये 1 कप पानी लिया है। ठीक है, 1 कप पानी में हम सिर्फ एक चीज़ हमें डालना है और वो है एक एक चुटकी पिसी हुई काली मिर्च। ओके, बस सिर्फ हमें ये डालना है और इसमें सिर्फ 1 से 2 जोश देना है। चलिए देखें, ये इसमें बस 1 से 2 जोश हमें देना है और ये हमारी टिप जो है तैयार है। अब इसको हम कप में निकालेंगे और इसमें 2 चमचे हम शहद के डालेंगे, 2 टीस्पून। ठीक है, आप यकीन जाने, आप बस ये एक एक सिप इसका पीते जाइएगा और आपके दिमाग को और गले को इतना सुकून मिलेगा जो आप लोगों के तसव्वुर में भी नहीं होगा। तो आप लोग ये दिन में सुबह शाम, चाहे तो आप दोपहर को भी आप इस्तेमाल करते हैं। बहुत अच्छी टिप है ये और बहुत आसान है। चलें, अब हम इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।